नज़र है ना ये इस वक्त, सब कुछ इतना लश ग्रीन मुझे लग रहा है कि मैं क्या बताऊँ आपको। मैं तो इस नतीजे में पहुंचा हूँ कि यार हम लोग मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन इस वक्त ये देखें नीचे जो हवेलियाँ हैं वो देखें, ये मेरे सामने है हवेलियाँ नीचे। आगे जाके मैं आपको कुछ और मेडोज भी दिखाऊंगा खूबसूरत, लेकिन इस वक्त अगर आप ये देख रहे हैं ना तो ये देखें कितना दिलकश